अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जैसे कि आजकल सर्दी ज़्यादा हो गई है, बच्चों और बड़ों में खांसी ज़ुकाम ज़्यादा फैल रहा है। तो इसके लिए मैं आपको एक कहवा बताऊंगी जो घर की चीज़ों से आपके किचन में आराम से बन जाएगा। सबसे पहले लेना है आपको 1 कप पानी, थोड़ी सी अदरक, दालचीनी का टुकड़ा, काली मिर्च 6 से 7 अदद, बड़ी इलायची 1 तोड़ के, 3 अदद लौंग। इन सब चीज़ों को आपको पानी में बॉईल कर लेना है अच्छे से। सबसे पहले आप डालें इसमें 1 कप पानी और उसके बाद जो चीज़ें थी ना वो सब डाल दें। अब इसको 5 मिनट तक बॉईल होने दें ताकि इन चीज़ों का जायका पानी में अच्छी तरह आ जाए। अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट इसमें चाय की पत्ती डालें। दो चम्मच आप इसमें शहद डालें। अगर आपके पास शहद नहीं है तो आप इसमें शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि इसमें बॉयल आ गया है, इसका कलर चेंज हो गया है, तो अब इसको हम कप में छान लेंगे। चलें जी, कहवा हमारा तैयार हो गया है और आप भी इसी रेसिपी को फॉलो करें और घर में बनाएं, सबको पिलाएं। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।